हेलो एवरीवन, अगर बच्चों को सर्दी खांसी हो जाए तो आप ये रेमेडी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप डॉक्टर की दवाइयाँ दे रहे हैं तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही ये रेमेडी ट्राई कीजिए। ये बड़े भी ले सकते हैं, बच्चे भी ले सकते हैं। देसी घी ले लीजिए, उसे गर्म कर लीजिए, उसमें 4 से 5 लौंग डाल लीजिए और ठंडा होने के बाद लौंग अलग कर दीजिए। 1 चम्मच बच्चों को आप दे सकते हैं। दिन में 1 से 2 बार दे सकते हैं। ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत क्विक रेमेडी है। बड़े भी ले सकते हैं सर्दी खांसी के लिए। देखिए गरम हो गया है, उसे ठंडा करने के बाद में लौंग अलग कर लीजिए और स्पून में देखिए उसे पिला सकते हैं आप। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मौसम बदल रहा है, ध्यान रखिए। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। टेक केयर। थैंक यू।